Hello all, today we'll be starting with the new topic that is NFA with epsilon transition. अब तक हमने जो भी sums देखा था वो normal NFA DFA style का था, conversions हमने देखे, epsilon transition का एक भी नहीं था. Epsilon transition मतलब there is a transition from one state to another, but it is not having a specific alphabet or specific value. जैसा हम हमेशा क्या करते थे, किसी भी input symbol के through transitions possible होता था. यानी Q0 पे अगर input A आ रहा है या input B आ रहा है या 1 0 whatever alphabets or symbols possible, अगर कोई input आ रहा है तो ही वो transition ले सकता था Q1 पे. But with epsilon transitions it is not the case. Epsilon का मतलब होता है कि Q0 से Q1 transition possible है even if there is no symbol, even if there is an empty state or say empty value in it. तो उसके through transitions कैसे possible है, let us see that. Equivalence of epsilon NFA and NFA, मतलब अगर epsilon NFA है, कोई भी NFA ऐसा है जिसमें ये epsilon value है, उसको हम equivalent NFA, normal NFA में convert कर सकते हैं by removing this epsilon. अभी ये जो epsilon remove करने का techniques है, वो यहाँ पे नीचे दिया हुआ है. It says, if there is an epsilon move between any two states QI and QJ, then E move can be removed as follow. यानी ये जो epsilon move अगर present है किसी भी state में, तो वो जो epsilon moves है वो हम following दो steps follow करके we can remove it. First step says that all the moves from QJ should also originate from QI. यानी ये QI है और ये QJ है, then in that case QJ state से कोई भी अगर move possible है, फिर चाहे वो self move हो या किसी और state पे move हो, तो अगर QJ से कोई भी move जा रहा है कहीं पे, तो same move QI state से भी होना चाहिए. For example, over here, if this is QI and this is QJ, then you can see that QJ पे एक self loop है, यानी QJ to QJ is an loop where an input is 1. So, what you will do, you will also make a move from QI to QJ with move 1. In short, QJ का जो भी loops है या जो भी transitions है, उसको हमें duplicate करना है Q0 पे. QI पे ये रहा. See, if there is a move from QJ to QK, we must also add a move from QI to QK. यानी यहाँ पे QK तो नहीं है लेकिन QJ है. This Q0 is QI, Q1 is QJ. So if you can see there is a self loop. So QJ से एक self loop है, इसके लिए QI से QJ भी एक input symbol 1 के through transition होना चाहिए. तो ये जो epsilon transition है, that is replaced by 1. Why? Because we are duplicating the QJ का move. So QJ QI से QJ सेम लूप हो गया. इफ QJ इज अ फाइनल स्टेट, देन मेक QI आल्सो एज अ फाइनल स्टेट. क्योंकि हम ये मूव डुप्लीकेट कर रहे हैं, तो अगर ये स्टेट फाइनल है तो प्रीवियस स्टेट को भी फाइनल बनाना जरूरी है. वो हमने सेकेंड एग्जाम्पल में लिया है. सी, देयर इज एन एप्सिलॉन मूव, ये QI रहा, ये QJ रहा. QJ पे अगेन एक सेल्फ लूप है 0 1 पे. सो मैंने बोला था कि यहाँ पे जो मूव्स रहेगा वो हमें डुप्लीकेट करना है QI पे. So, ये epsilon के जगह पे it will be 0 and 1. So, QI to QJ, there is same move which is from QJ to QJ. Plus, over here QJ is a final state. So, you will make QI also a final state. So, this is how you can remove epsilon moves and you can make that epsilon NFA to an equivalent normal NFA. Let us see उसको sums में कैसे solve करना है, क्या-क्या पूछा जाता है related. It says, use direct method to find an equivalent NFA without epsilon moves for the NFA given below. ये रहा, ये normal NFA दिया हुआ है, इसका equivalent NFA बनाना है without any epsilon moves. So here we have to 3 states, QI, QJ and QK. So to avoid confusion, I'll just call normal states Q0, Q1 and Q2. So it says, कि अगर दो states है QI and QJ, then QJ का हर एक move duplicate होना चाहिए QI पे. करेक्ट. तो अपने पास फिलहाल 3 स्टेट है, तो हम उल्टा स्टार्ट करेंगे. हम पहले Q1 Q2 के से स्टार्ट करेंगे एंड देन Q0 Q1 से स्टार्ट करेंगे. दैट विल बी इजियर. सो व्हेन वी कंसीडर दिस टू स्टेट, दिस बिकम्स QI एंड दिस बिकम्स QJ. तो हमने देखा था कि QJ से कोई भी अगर मूव जा रहा है कहीं पे, तो सेम चीज QI पे डुप्लीकेट करना पड़ता है. सो एज यू कैन सी देयर इज अ ट्रांजिशन फ्रॉम Q2 टू Q2. सो इसके लिए हम क्या करेंगे, ये ट्रांजिशन हम यहाँ पे कॉपी करेंगे. सो देर विल बी अ ट्रांजिशन फ्रॉम Q1 टू Q2 एज वेल. क्योंकि Q2 से Q2 अपने आप पे ट्रांजिशन है, तो Q1 से Q2 भी ट्रांजिशन बनाना पड़ेगा.
ट्रांजिशंस फ्रॉम क्यू टू आर डुप्लीकेटेड ऑन क्यू वन. सो ट्रांजिशन जैसे हमने किया, इफ यू कैन सी ओवर हियर, ये एप्सिलॉन मूव था, ये हमने टू दिया, ठीक है. सिमिलरली नाउ क्यू टू इज द फाइनल स्टेट, सो वी मेक दिस ऑल्सो एज फाइनल स्टेट. ये दो अपना रूल है विच वी हैव स्टडीड अबाउट राइट नाउ. That two rule says you have to duplicate all the moves over here in the previous state, plus if the current state is over here as final state, then ye wala bhi you will make it as final state. Next we come for Q0 and Q1. So it is QI and QJ. Abhi QJ pe jo moves hai wo sare QI pe duplicate karne hai. So right now this becomes the QJ. So if you see there are three moves. टू मूव्स टू बी डन. एक तो सेल्फ लूप है Q1 टू Q1, तो ये Q0 से Q1 कॉपी हो जाएगा. तो यहाँ पे जो एप्सिलन है तो हम 1 यहाँ पे डालेंगे, सो वो हियर 1, ठीक है. नेक्स्ट Q1 से Q2 एक इनपुट जा रहा है 2, सो यू विल ऑल्सो मेक Q0 टू Q2 एन इनपुट 2, क्योंकि Q1 से जितने भी ट्रांजिशन हो रहे हैं वो सारे हमें Q0 पे कॉपी करने हैं. तो अगर Q1 से Q1 जा रहा है एंड Q1 से Q2 जा रहा है, सो यू हैव टू मेक श्योर के दैट Q0 से Q1 एंड Q0 से Q2 भी जाना चाहिए. प्लस Q1 इज अ फाइनल स्टेट, सो देयरफॉर Q0 विल आल्सो बी अ फाइनल स्टेट. सो दिस इज हाउ थ्री स्टेट्स का ट्रांजिशन फ्रॉम एन एप्सिलॉन मूव यू हैव मेड इट अ नॉन एप्सिलॉन NFA. आई होप इट इज क्लियर एंड देयर आर नो डाउट्स. प्लीज प्रैक्टिस इट. वंस यू प्रैक्टिस इट, वंस यू गो थ्रू इट प्रॉपरली, यू विल अंडरस्टैंड एंड ऑल द कंफ्यूजन विल बी क्लियर. Then we talk about e-closures. E-closures क्या होता है? So as I said, e-closure is nothing but we make a list. Now ये सब technical language है. Simplest language में बताऊँ तो e-closures यानी ऐसा path you have to trace which is having epsilon moves starting state से. For example, ये अभी sum दिया हुआ है. इस sum में हमें e-closures find करने हैं हर एक state से. So starting with Q0, e-closure for Q0 का मतलब होता है कि Q0 से epsilon moves कहाँ कहाँ जा रहे हैं. So if you see Q0 से Q1 जा रहा है, Q1 से Q2 जा रहा है, Q1 से Q4 भी जा रहा है and Q0 से एक epsilon move Q7 भी जा रहा है. So e-closure for Q0 will be Q0, Q1, Q2, Q4 and Q7. तो क्लोजर फाइंड करना मतलब Q0 से एप्सिलॉन मूव पे डायरेक्ट हो या वाया हो कितने एप्सिलॉन मूव्स या क्या क्या पाथ बन रहा है और उसमें कौन से स्टेज इंक्लूडेड है, वो स्टेज क्लोजर में आएंगे. वंस यू राइट द क्लोजर कि ये स्टेज इंक्लूड है, देन ये स्टेज कैसे इंक्लूड हुए उसके पाथ आपको लिखने हैं. फॉर एग्जाम्पल वेन आई से ई क्लोजर ऑफ Q0 इज कंसिडरिंग ऑल द स्टेज, देन हाउ इट इज पॉसिबल, सो देयर इज एन एक्सप्लेनेशन फॉर इट ओवर हियर. कि ये रहे पर्टिकुलर एप्सिलॉन मूव्स. सो स्टार्टिंग विद Q0 देयर इज एन एप्सिलॉन मूव फ्रॉम Q0 टू Q1, देन एन एप्सिलॉन मूव फ्रॉम Q0 टू Q7, देन देयर इज मूव फ्रॉम Q1 टू Q2 एंड Q1 टू Q4. तो क्योंकि एक स्टेट से स्टार्ट करने के बाद इतने वही स्टेट से इतने सारे एप्सिलॉन मूव्स हैं, दो डायरेक्ट मूव्स हैं, दो वाया मूव्स हैं, इसके लिए ऑल दो स्टेट्स आर इंक्लूडेड इन इक्लोजर ऑफ Q0. सिमिलरली यू फाइंड इक्लोजर ऑफ Q1. So now when you find for Q1, it will be Q1, Q2 and Q4. क्योंकि direct है, see Q1 से Q2 जा रहा है, Q2 से there is no epsilon move, Q1 से Q4 जा रहा है and even from Q4 there is no epsilon moves. So e-closure लिखने का, then you have to describe the moves, Q1 to Q4 and Q1 to Q2. Then we go on to the next state, e-closure of Q2. So ऐसा जितने भी available states है, हर एक available state के लिए you will find the closures. So Q2 के लिए देर इज नो क्लोजर, मतलब एक ही क्लोजर रहेगा Q2. ई क्लोजर फाइंड करते वक्त एक रूल याद रखना है कि अगर Qi स्टेट का फाइंड कर रहे हो तो Qi उसमें इंक्लूडेड होगा ही. मतलब अगर Q2 का क्लोजर फाइंड कर रहे हो तो Q2 विल बी वन ऑफ द स्टेट. अपार्ट फ्रॉम Q2 कौन से स्टेट्स है, दैट इज वॉट यू हैव टू फाइंड. सो Q2 के अलावा कोई स्टेट नहीं है, सो ई क्लोजर ऑफ Q2 विल बी Q2. ई क्लोजर ऑफ Q3. Now if you see Q3 से Q6 जा रहा है, Q6 से Q1 जा रहा है, Q1 से Q2, Q1 से Q4 जा रहा है वापस. So e-closure of Q3 will be Q3, Q6, Q7, Q2, Q4. See why it is like that? Q3, Q6, Q6 से it is Q
Q1 से Q2 एंड Q4, तो इस क्योंकि ये फाइनल Q4 Q2 है, इसके लिए यहाँ पे